की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Vivo T3X 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है, साथ ही साथ आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे ही मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, यहाँ पे सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल की प्रॉब्लम आ रही है तो उसे पर जो है वो क्लिक करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में ये मोबाइल नेटवर्क करके भी ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट जो है वो कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा, तो इस पर जो है वो क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद इससे जो है वो ऑफ करिए। थोड़े टाइम के लिए ये सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट को जो है वो ऑन करिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद कॉल पे बात करते समय आवाज़ जाने भी लगेगी, साथ ही साथ आवाज़ आने भी लगेगी।